मूवीज में यूज होने वाला साउंड इफेक्ट कैसे बनाया जाता है। सबसे पहले हम बारिश की बात करेंगे। बारिश में यूज होने वाला साउंड इफेक्ट एक थैली की मदद से बनाया जाता है। आपने अक्सर मूवीज में प्लेन उड़ते हुए देखा होगा। प्लेन का साउंड इफेक्ट एक टायर और छोटे साइज के कार्डबोर्ड की मदद से बनाया जाता है। जब छोटे कार्डबोर्ड को टायर पर रब करते हैं तो कुछ इस तरह का साउंड इफेक्ट क्रिएट होता है। मछलियों के तैरने की आवाज कुछ इस तरीके से बनाई जाती है। आपने अक्सर टीवी पे गैस टॉर्च जलते हुए सुना होगा। उस गैस टॉर्च का साउंड इफेक्ट कुछ इस तरीके से बनाया जाता है। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा।